सीधे काले कुत्ते को देखने के से होता है क्या उपाय। ऐसे में आपको कई सुख समाचार मिल सकता है। इसके साथ ही सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। इसके साथ ही अगर आपको सड़े साथी ढैया शनि दोष या फिर महादशा चल रही है तो काले कुत्ते को रोटी में तेल या घी लगाकर खिला दें। ऐसे करने से शनिदेव अति प्रसन्न होते हैं। जय माता दी।